जय माता दी दोस्तों, एक इसमें का स्वागत है। इसके इस वीडियो में आप लोग फिलिप्स के SPS 7000B की साउंड टेस्ट करने वाला हो। दोस्तों यहाँ पे आपको 5 स्पीकर्स मिलते हैं, एक ऊफर मिलता है। जो ऊफर है दोस्तों वो है 5.25 इंचेस का ऊफर है, जो कि 30 वाट RMS का। जो स्पीकर्स लगाए गए वो 3 इंचेस के स्पीकर्स है, 12 वाट RMS के एक है। तो यहाँ पे जो टोटल आउटपुट निकल के आती है वो दोस्तों 90 वाट RMS है और 9000 वाट PMPO आती है। सामने की तरफ में आपको डिस्प्ले मिलता है, कुछ बटन्स दिए गए हैं, यहाँ पे वॉल्यूम का नॉब है, USB SD कार्ड का स्लॉट दिया गया है और यहाँ पे आपको FM में मिलते हैं, ब्लूटूथ का भी ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों चलिए कुछ गाने बजाते हैं, फिर मैं आपको इसके साउंड क्वालिटी के बारे में बताता हूँ। कभी तो पास मेरे आओ, कभी तो नजरें मुझसे मिलाओ, कभी तो दिल से दिल को मिलाओ। ओ जाना मेरी जान पर के यूं न झुकाना। Let's get it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate. Turn the bed into an ocean. We don't need nobody. I just need your body. तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने सुना, इसकी जो साउंड क्वालिटी है, जो हर एक गाने पे जो भी म्यूजिक बज रहा था, तो इसकी जो ऊफर इफेक्ट है वो काफ़ी अच्छी थी, बढ़िया आ रही थी। और जो साउंड है वो भी मेस्ड अप नहीं हो रहा था बेस की तरह, बेस के साथ। और जो स्पीकर्स आप अलग अलग मैंने सेट किए थे इसके, तो उस तरह से स्पीकर की जो आवाज़ आ रही थी वो बढ़िया थी। बहुत हेवी बेस नहीं है, बट बेस क्वालिटी अच्छी है, डिसेंट है, मतलब समझ में आती है और आपको किसी भी तरह से प्रॉब्लम नहीं आने वाली है कि यार बेस कैसी है, बेस अच्छी नहीं है, साउंड क्लैरिटी अच्छी नहीं है। ऐसा कुछ भी आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसको FND के F3000X या 3800X और आईबॉल बूस्टर के साथ भी कंपेयर करने वाला हूँ। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा। आपको ये वीडियो पसंद है तो आप इसको लाइक कर दिए, शेयर कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए। दोस्तों धन्यवाद, जय माता दी।